এই 8টি যুদ্ধজাহাজের কমিশনিং এর পাশাপাশি প্রধানমন্ত্রী গণভবন থেকে ভার্চুয়ালি যুক্ত হন দেশের সবচেয়ে বড় নৌঘাঁটি বানৌজা শেরে বাংলার উদ্বোধনী অনুষ্ঠানে আধুনিক সব সুবিধা। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू मई चैनल। होप आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम स्वेन है, आप देख रहे हैं स्वेन रिएक्शंस। यहाँ पे जी बांग्लादेश की नेवी में 8 जंगी जहाज, 8 वाई शिप्स और एक लार्जेस्ट नेवल बेस जो है वो ऐड कर दी गई है। इसका जो है बकायदा जो इसकी इनॉग्रेशन है वो की गई है। ये एक बहुत ही बड़ा दिन था जिसमें बकायदा शेख हसीना ने आके जो अपनी स्पीच है वो कही। और यहाँ स्पेशली अब बांग्लादेश एक और अहम मैदान में जो कदम है वो रख चुका है। बांग्लादेश अपनी टेक्नोलॉजी के बिहाफ पे, अपनी टेक्नोलॉजी की बदौलत जो है जंगी जहाज़ दुनिया की अहम तरीन और फुली एडवांस किस्म के जो वॉरशिप्स हैं वो तैयार करने की सलाहियत हासिल कर चुका है। और आगे अब ये अज़म जो है जाहिर किया जा रहा है कि बांग्लादेश आगे दुनिया के साथ इस मैदान में मुकाबला करेगा। जंगी जहाज़ 8 पूरे के पूरे जो हैं उनकी कमिशनिंग हो चुकी है और साथ ही साथ बांग्लादेश की सबसे लार्जेस्ट नेवल बेस जो है, जो शिप यार्ड है बेसिकली, उसका जी इफ्तिताह कर दिया गया है। अभी मैं आप लोग से ये रिपोर्ट शेयर करूंगी, वीडियो आप लोगों ने पूरी देखनी है। वीडियो देखने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि जब मैं वीडियो अपलोड करूं आप लोगों को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। वीडियो को जी लाजमी लाइक किया करें। आप लोग वीडियो लाइक करते हैं तो उससे हमें पता चलता है कि आपको वीडियो पसंद आ रही है। सो चलते हैं, देखते हैं वीडियो, लेट्स गो। প্রধানমন্ত্রী শেখ হাসিনা বলেছেন নিজস্ব প্রযুক্তিতে যুদ্ধজাহাজ নির্মাণের মাধ্যমে নির্মাতা নেভিতে পরিণত হয়েছে বাংলাদেশ নৌবাহিনী। দেশের সবচেয়ে বড় নৌঘাঁটি বানৌজা শেরে বাংলা উদ্বোধন করে তিনি আরও বলেন, বিশ্বমানের নৌবাহিনী হতে আরও এক ধাপ এগিয়ে গেল বাংলাদেশ। এ সময় খুলনা শিপইয়ার্ডে নির্মিত 8 জাহাজ কমিশনিং করেন প্রধানমন্ত্রী। বিস্তারিত প্রতিবেদনে দক্ষিণ দুয়ার পেরিয়ে সমুদ্রের সুনীল জলরাশি, 1,18,000 বর্গ কিলোমিটার জলসীমায় এ যেন আরেক বাংলাদেশ, যে জলের অভ্যন্তরে অফুরান সম্পদ। সার্বভৌমত্বের প্রহরী কিংবা সমুদ্র সম্পদ সংরক্ষণ, আন্তর্জাতিক বাণিজ্যের গুরুত্বপূর্ণ এই পথে সদা জাগ্রত নৌবাহিনী। এবার টহলবহরে যুক্ত হলো আরও 4 যুদ্ধজাহাজ। নৌবাহিনীর তত্ত্বাবধানে নিজস্ব প্রযুক্তিতে খুলনা শিপইয়ার্ডে নির্মিত এই 4 পেট্রোল ক্রাফট সহ আরও 4টি ল্যান্ডিং ক্রাফটও যুক্ত হল নৌবাহিনীতে। যুদ্ধ কিংবা জরুরি মুহূর্তে সরঞ্জাম পরিবহনের মূল দায়িত্বে থাকলেও এরই মধ্যে এই পরিবহন জাহাজ নিয়মিতই যাতায়াত করছে চট্টগ্রাম থেকে ভাসানচর, রোহিঙ্গাদের ত্রাণ সামগ্রী আনা নেওয়ার কাজে। এই 8টি যুদ্ধজাহাজের কমিশনিংয়ের পাশাপাশি প্রধানমন্ত্রী গণভবন থেকে ভার্চুয়ালি যুক্ত হন দেশের সবচেয়ে বড় নৌঘাঁটি বানৌজা শেরে বাংলার উদ্বোধনী অনুষ্ঠানে। আধুনিক সব সুবিধা সম্বলিত এই ঘাঁটিতে গড়ে তোলা হয়েছে নবীন নাবিক প্রশিক্ষণ কেন্দ্র, রয়েছে স্কুল, মসজিদ, ওয়ার্কশপ থেকে শুরু করে বাহিনীর জন্য প্রয়োজনীয় সকল সুবিধা। গণভবন থেকে ভিডিও কনফারেন্সে যুক্ত হন পটুয়াখালীর কলাপাড়ায় শেরে বাংলা নৌঘাঁটিতে আয়োজিত কমিশনিং অনুষ্ঠানে। এ সময় প্রধানমন্ত্রীকে সশস্ত্র সালাম জানায় নৌ সদস্যরা। ভার্চুয়ালি কুচকাওয়াজ পরিদর্শন করেন প্রধানমন্ত্রী। পরে সরকার প্রধানের অনুমতি নিয়ে নৌবাহিনী প্রধান একে একে কমিশনিং ফরমান তুলে দেন বানৌজা শেরে বাংলা সহ 8 পেট্রোল ক্রাফট ও ল্যান্ডিং ক্রাফটের অধিনায়কদের হাতে। ভার্চুয়ালি বক্তব্যে সরকার প্রধান বলেন, সমুদ্র রক্ষাসহ দেশের দক্ষিণাঞ্চলের পায়রা বন্দর সহ উপকূলীয় এলাকার দুর্যোগ দুর্বিপাকে ভূমিকা রাখবে এই নৌঘাঁটি। বিশ্বের অনেক ব্যবসা বাণিজ্য এখান থেকেই মূলত চলাচল করে, কাজে সেদিক থেকে এই পথের নিরাপত্তা দেওয়া, দুর্যোগ থেকে এই এলাকার মানুষকে দ্রুত সুরক্ষা দেওয়ার কাজটাও এই ঘাঁটির মাধ্যমে যথাযথভাবে করা যাবে। তাছাড়া চোরাচালান বা আমাদের এই সমুদ্র সীমার মধ্যে কেউ যদি আমাদের মৎস্য সম্পদ বা সমুদ্র সম্পদ কেউ নিতে চায়, মানে চুরি করতে চায়,
তার জন্য সুরক্ষা দেওয়ার জন্য এই ঘাঁটি বিরাট অবদান রাখবে বলে আমি বিশ্বাস করি। প্রধানমন্ত্রী বলেন, 14.5 বছরে নৌবাহিনীর সক্ষমতা বেড়েছে, জাহাজের ক্রেতা থেকে এখন জাহাজ নির্মাণ করতে পারছে বাংলাদেশ। আমাদের নেভি এখন অনেক সক্ষমতা অর্জন করেছে, এখন বলে বয়ার নেভি থেকে বিল্ডার নেভিতে পরিণত হয়েছে। নেভিকে আন্তরিক অভিনন্দন জানাচ্ছি, নৌবাহিনীকে। স্বাধীনতা সার্বভৌমত্ব রক্ষায় নৌবাহিনীকে সদা প্রস্তুত থাকার আহ্বান জানান তিনি। স্থলভাগে যে পরিমাণ সম্পদ তার প্রায় সমপরিমাণ সম্পদ আছে সমুদ্রের তলদেশে। তেল গ্যাস উত্তোলন, মৎস্য সম্পদ আহরণ, বন্দরের সুবিধা বাড়ানো এবং পর্যটন, এই চার খাত থেকে হাজার হাজার কোটি টাকা আয় করতে পারবে বাংলাদেশ। সমুদ্রের সম্পদ নিরাপত্তার পাশাপাশি আন্তর্জাতিক চোরাচালান বন্ধে ভূমিকা রাখবে দেশের সবচেয়ে বড় নৌঘাঁটি বানৌজা শেরেবাংলা। হাসিব বিল্লা। ওকে জি, ইয়ে রিপোর্ট আপ লোগো নে দেখি হ্যায় ইয়াহাঁ পে জি, ইয়ে শেরে বাংলা বানৌজা শেরে বাংলা জো শিপ ইয়ার্ড হ্যায় উসকা জি ইফতেতাহ কর দিয়া গিয়া হ্যায় ওর বাকায়দা জো 8 জো ওয়াই শিপস হ্যায় উনকি জি কমিশনিং হুই হ্যায়। वेल बहुत ही बड़ी जो तकरीब थी ये और बहुत बड़ा इवेंट था जिसको बहुत ज़्यादा खूबसूरती से सजाया गया था और मैंने ये पूरा का पूरा इवेंट देखा और मुझे बहुत अच्छा लगा, लाइक बहुत ही खूबसूरत था। वेल जब भी ऐसी कोई इनॉग्रेशन होती है नेवी की या कोई भी ऐसा इवेंट होता है सो डैट इज़ वेरी स्पेशल और आई थॉट कि मैं भी देखूँ कैसे होता है, ठीक है। सो डैट वॉज अमेजिंग। और क्योंकि बांग्लादेश की जानिब से इस चीज़ पर बहुत ज़्यादा काम किया जा रहा है कि बांग्लादेश अपनी मिल्ट्री के हवाले से, अपने डिफेंस के हवाले से इंडिपेंडेंट हो सके, इकोनॉमी के हवाले से बहुत सारी चीज़ें हैं जिस पर बांग्लादेश जो है इंडिपेंडेंट है, और काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि बांग्लादेश के अंदर ही उनको प्रोड्यूस किया जा रहा होता है। किसी अदर कंट्री पर जो डिपेंडेंसी है वो बांग्लादेश उसको कम करता जा रहा है डे बाई डे, और अब जो है बांग्लादेश वॉरशिप्स के हवाले से एक अहम कंट्री बन चुका है, और इससे पहले जो है वॉरशिप्स के हवाले से जो ऑर्डर्स हैं वो भी बांग्लादेश हासिल कर चुका है, और आगे बांग्लादेश इसमें मज़ीद जो अपनी एक्सपर्टीज़ हैं वो हासिल कर रहा है। बांग्लादेश ने एक दफ़ा फिर जो है अपनी नेवी को और भी मजबूत कर दिया है। बांग्लादेश की नेवी जो कि वन ऑफ द स्ट्रॉन्गेस्ट नेवी है, और बांग्लादेश की नेवी को बहुत ज़्यादा लाइक स्ट्रेंथ के लिहाज से अगर देखें तो बहुत ज़्यादा जो इम्पोर्टेंस है बांग्लादेश की नेवी की है, ठीक है। ये लाइक बांग्लादेश की आर्मी और बांग्लादेश की नेवी को अगर कंपेयर करें तो ज़्यादा जो मार्क्स हैं वो बांग्लादेश की नेवी के हैं, और यहाँ पे इन्होंने काफ़ी एडवांस चीज़ें हैं वो की हैं, और कंटिन्यूसली इसमें जो एडवांसमेंट्स हैं वो एडअप की जा रही हैं। सो वंस अगेन एक और जो नेवल बेस है वो तैयार कर ली गई है, और अब इसके जी इसके अलावा जो काम है वो भी किए जाएंगे, और इर्द गिर्द में जो ठीक है एरियाज़ हैं वहाँ पे जो कंस्ट्रक्शनल वर्क है वो भी किया जाएगा, और बाकायदा जो इसके इर्द गिर्द के एरियाज़ हैं उनको बिल्ट किया जाएगा। और इस बेस के थ्रू जो है एक तो मुल्क की हिफाजत का काम किया जाएगा, और भी इससे बहुत ज़्यादा जो इंटरनेशनल लाइक आप आमदनी का ज़रिया जो है आप उसको बना सकते हैं, और काफ़ी बड़ी अर्निंग जो है इससे की जाने वाली है। तो ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ थी, आई थॉट कि आप लोगों के साथ शेयर करूँ। आप लोग क्या कहेंगे इस हवाले से, आप लोगों का क्या कहना है, आप लोग जो भी कहना चाहते हैं बता सकते हैं कॉमेंट सेक्शन में। वीडियो को जी आप लोग लाजमी लाइक करें, लाइक का बटन सामने है उसे जल्दी से क्लिक कर दें, वीडियो को लाजमी शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आप लोगों को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। अगर आप लोग मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप का ग्रुप है वहां पे मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। आई विल सी यू गाइस, टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय।